एक पक्षी के पंख का वजन उसके कंकाल से अधिक होता है। फैक्ट नंबर 2, शुतुरमुर्ग के अंडे को अगर उबाला जाए तो उसे पूरी तरह उबलने में करीब 4 घंटे लगते हैं। फैक्ट नंबर 3, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि बाज की चोंच बंदूक की गोली से भी 2 गुनी ताकतवर होती है। फैक्ट नंबर 4, उल्लू अपनी आँखों को इधर उधर नहीं घुमा सकते, लेकिन वो अपनी गर्दन और सिर को 270 डिग्री तक घुमा सकते हैं। फैक्ट नंबर 5, अंटार्कटिका मेनलैंड में सबसे कम पक्षी पाए जाते हैं और यहाँ सिर्फ 11 प्रजातियां ही नियमित प्रजनन करती है। फैक्ट नंबर 6, एक बतख ठंडे पानी में तैरते समय भी ठंड महसूस नहीं करती क्योंकि उसके पैरों में रक्त और तंत्रवाहिका होती ही नहीं। सब्सक्राइब करें नई जानकारियों के लिए।